Assalamualaikum dosto. Ikra and Ayan welcomes you to our Dua series episode 1. आज हम एक प्यारी सी दुआ सीखेंगे। एक दिन छोटा सा अयान बहुत भूखा था। वो जल्दी जल्दी टेबल पर बैठ गया और खाना शुरू करने लगा। तभी उसकी प्यारी दोस्त इकरा बोली, रुको आयन, क्या तुम कुछ भूल गए? उप्स, मैं दुआ बोलना भूल गया। तो चलो बच्चों, हम सब मिलकर दुआ पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाही व अला बरकातिल्लाह। जब हम खाने से पहले बिस्मिल्लाह कहते हैं तो अल्लाह हमसे खुश होता है। आप भी हमेशा खाने से पहले ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाही व अला बरकातिल्लाह। नेक्स्ट दुआ के लिए चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और फॉलो करें और बने रहिए इकरा टॉट्स के साथ।